क्या तुम भी अपने वीडियो में मीम्स का यूज करना चाहते हो लेकिन तुम्हें ये नहीं पता कि ऐसे मीम्स आखिर डाउनलोड कहां से करते हैं? तो चलो तुम्हें बताता हूं कि आखिर वन क्लिक में ऐसे कॉपीराइट फ्री मीम्स कहां से डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन उससे पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, चलो बताता हूं। तो इसके लिए सबसे पहले क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है, गूगल पे आ जाना है, यहाँ आपको सर्च करना है memes.co.in। यहाँ पहला वाले वेबसाइट पे आपको लोग क्लिक करना है। यहाँ आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको ढेर सारे ट्रेंडिंग वायरल नए और पुराने मीम्स दिख जाएंगे, जिन्हें आप वन क्लिक में इजीली डाउनलोड कर सकते हो और अपने वीडियो में यूज करके अपने वीडियो को इंगेजिंग बना सकते हो।